तो हेलो दोस्तों, माय नेम इज शिवशंकर पंडित एंड वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। और अभी हम लोग आर्मी वाला वीडियो शूट कर रहे हैं। हाय बोलो भाई सब लोग। तो अभी हम लोग आर्मी वाला जो थोड़ा सा वर्कआउट वाला वीडियो था, यहाँ पर हमारा एंट्री होता है, वो वाला वीडियो शूट कर रहे हैं। तो वीडियो को शुरू से लास्ट तक जरूर देखिएगा और चैनल को नहीं किया है सब्सक्राइब तो सब्सक्राइब करके बेल बटन ऑन कर लीजिएगा और वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। खैर सो लेट्स स्टार्ट द वीडियो। देवराज अभी यहाँ पर पढ़ कर आया भाई, और वहाँ पर हम लोगों को वीडियो बनाते बनाते मतलब बता नहीं सकते हैं, किसी से एक्टिंग हो ही नहीं पा रहा था। और लोग केवल ऐसे बताते हैं हम जब वीडियो बनाते हैं तो कि ऐसे देखने में बहुत आसान लगता है भाई, और करने में तो जानते हो कि कितना मुश्किल होगा। और हम लोग थे 2-3 लड़का हम लोग होते हैं जो स्पेशल उन्हीं लोगों को मेन रोल दिया जाता है जो कैमरा के सामने फेस कर सकता है। बायलू लोग उतना नहीं फेस कर पाते हैं, बोलने में थोड़ा जब कैमरा के सामने आने पर ना हालत ख़राब हो जाता है। और शॉर्ट मूवी एक ऐसा नाम है कि उसी डायरेक्शन में बोलना होता है जिस डायरेक्शन का वो बात रहता है। लेकिन भाई शूट करेंगे तो मस्त ही शूट करेंगे और बाकी सब। और अभी है धूप हो गया है, कई बज रहा है देराज 3 लमसम है 3 बज रहा है और 3 कुछ ऐसा है। अभी हम लोग सड़क पर बैठे हुए हैं रोड पर। और दोस्तों यहीं पर का बहुत शायरी हुआ करता था ना देवराज। यहाँ पर देवराज बोलता था कि भैया बिहार के रहे वाला हई, आरा जिला हमारे घर हो, भोजपुरी के दीवाना हई, पवन सिंह के बगल में हमारा घर हो। इस तरह का शायरी बोलता था और हम बोलते थे बार बार केवल दोस्त पर कि कैसा था देवराज वो सब शायरी कि अरे भूल रहे हैं। शायरी ऐसे बहुत याद है लेकिन वो वाला शायरी जो बोलना चाह रहे वो नहीं याद आ रहा है। ये वाला रे, चलो दूसरा सुना देते हैं कि जब तक मेरे दोस्त सलामत है मेरे आंखों में आंसू नहीं आएंगे। जब तक मेरे दोस्त सलामत है मेरे आंखों में आंसू नहीं आएंगे। खून का रिश्ता नहीं है हमारा, पर वक्त आने पर अपने दोस्ती के लिए खून भी दे जाएंगे। अब तो मौत से भी डर लगता नहीं है मुझे, अरे कि अब तो मरने से भी डर लगता नहीं है मुझे। अगर मेरी मौत भी आई तब मेरे दोस्त यमराज से भी लड़ जाएंगे। और भाई अभी हमको मेन चैनल के लिए वीडियो बनाना है, बिंग विथ वर्ल्ड के लिए क्योंकि बहुत दिनों से गैप था। जब कोलकाता धनबाद गए थे उससे एक दिन पहले से ही वीडियो छोड़े हैं बनाना, मतलब छोड़े हैं हम, क्योंकि सोचते हैं कि वीडियो लेट ही आए लेकिन बेटर कंटेंट है। और बैकग्राउंड नॉइस अभी इतना ज़्यादा है ना कि गाय बोल रही है, भैंस, ये सब इतना बैकग्राउंड बस कर, इतना ज़्यादा बैकग्राउंड नॉइस है ना कि भाई हालत ख़राब हो गया है। अब कैसे बनाएंगे, वेट कर रहे हैं, नहीं तो चैनल का जो ग्राफ होता है ना नीचे गिरते आ रहा है भाई। और ये देख कर ना जौहर जैसा फीलिंग होता है। चैनल को भाई एक बच्चे की तरह पाल कर बड़े किए हैं और उसका ग्रोथ कम होता है ना तो सीधा दिल पर लगता है। आप लोग शायद इस बात को समझ पाए क्या देवराज। चैनल का ग्राफ एकदम घट रहा है भाई और वीडियो नहीं डाल रहे हैं तो। और बैकग्राउंड नॉइस इतना ज़्यादा है ना कि हम बता नहीं सकते हैं। और देवराज अपना इधर ये भी है, बनाएंगे देवराज भाई आज वीडियो किसी भी तरह, हमको किसी भी तरह बनाना है तो बनाना है। तो अब हमको करना है भाई वीडियो को शूट और सेविंग करवाना है पूरा दाढ़ी, और ये थोड़ा सा हेयर स्टाइल भी थोड़ा मस्त करवाना है ताकि वीडियो में अच्छा दिखे। बैकग्राउंड नॉइस इतना ज़्यादा आ रहा है ना भाई कि दिमाग ख़राब हो जा रहा है, साला वीडियो बना नहीं पा रहे हैं भाई। बहुत बुरा लगता है जब वेट करते हैं ना कि अब नॉइस ख़त्म हो, अब हो, कोई देखेंगे कि वीडियो बना रहे हैं और कोई इधर से लड़का चिल्लाते हुए गया। उतना दूर वीडियो लगातार बोलते हैं ना तो कोई बीच में अगर डिस्टर्ब कर देता है ना माथा खराब हो जाता है, बहुत बुरा लगता है भाई।